सरकारी नौकरी मतलब आराम की जिंदगी। एक बार नौकरी लग गई तो फिर काम की कोई टेंशन नहीं। हम और आप अक्सर यही सोचते हैं ना। लेकिन क्या हो अगर आपको पता चले कि सरकारी दफ्तर में काम ना करने पर सीधा डिमोशन हो सकता है, वो भी ऐसा डिमोशन कि कुर्सी पर बैठने वाला बाबू सीधा फाइलें ढोने वाला चपरासी बन जाए। जी हां, उत्तर प्रदेश के कानपुर से एक ऐसी ही हैरान करने वाली खबर आई है जिसने पूरे प्रशासनिक महकमे की नींद उड़ा दी। नमस्कार, मैं हूं सिद्धार्थ प्रकाश। सरकारी दफ्तरों में बाबू का काम क्या होता है? फाइलें बनाना, नोटिंग करना और कंप्यूटर पर काम करना। लेकिन अगर बाबू को टाइपिंग ही ना आए तो फिर वो किस बात का बाबू? कानपुर के जिलाधिकारी जितेंद्र प्रताप सिंह ने इसी बात को लेकर एक बेहद सख्त कदम उठाया है। उन्होंने कानपुर कलेक्ट्रेट में तैनात 3 बाबुओं को सिर्फ इसलिए पद से हटाकर चपरासी बना दिया क्योंकि उनकी टाइपिंग स्पीड बेहद खराब थी। ये तीनों बाबू 1 मिनट में 25 शब्द भी टाइप नहीं कर पा रहे थे। एडीएम सिटी राजेश कुमार की तरफ से दी गई जानकारी के मुताबिक प्रेमनाथ यादव, अमित कुमार यादव और नेहा श्रीवास्तव नाम के इन 3 लोगों को साल 2023 में मृतक आश्रित कोटे के तहत जूनियर क्लर्क की नौकरी मिली थी। सरकारी नियम बिल्कुल साफ, अगर आपको क्लर्क की नौकरी मिलती है तो आपको 1 साल के अंदर टाइपिंग टेस्ट पास करना अनिवार्य होता है। इस टेस्ट में कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की टाइपिंग स्पीड आनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि इन कर्मचारियों को खुद को साबित करने का मौका नहीं मिला। साल 2024 में इनका पहला टाइपिंग टेस्ट हुआ, तीनों उसमें फेल हो गए। उस वक्त प्रशासन ने थोड़ी नरमी दिखाई। प्रशासन ने सिर्फ इनकी वेतन वृद्धि रोकी और सुधार का मौका दिया। लेकिन साल 2025 में जब दूसरा टेस्ट लिया गया तो ये कर्मचारी फिर से फेल हो गए। लगातार दूसरी बार फेल होने पर प्रशासन ने अपना सख्त रुख अपना लिया। डीएम जितेंद्र प्रताप सिंह ने बिल्कुल स्पष्ट कहा है कि कलेक्ट्रेट जैसे जरूरी कार्यालयों में टाइपिंग एक बुनियादी कौशल है। अगर कर्मचारी इस न्यूनतम मानक को पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो वो अपना दायित्व नहीं निभा सकते। इस आदेश के बाद तीनों को क्लर्क से हटाकर चतुर्थ श्रेणी यानी चपरासी के पद पर भेज दिया गया। इससे न सिर्फ उनके पद और रुतबे में गिरावट आई है बल्कि भविष्य के वेतनमान पर भी असर पड़ेगा। तो आपको क्या लगता है, क्या सरकारी काम में लापरवाही पर डीएम साहब का यह फैसला बिल्कुल सही है या फिर कर्मचारियों को ट्रेनिंग के लिए और वक्त मिलना चाहिए था? कानपुर से हमारे संवाददाता अरुण अग्रवाल की इस रिपोर्ट पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में। आप देखते रहिए एनडीटीवी इंडिया।